हेलो दोस्तों, हम अब साउंड टेस्ट और देखेंगे कैसे पेयर अप करें इसे अपने स्मार्टफोन से। उसके लिए हम इसे पहले ऑन करेंगे। देखिए, ये समय इस बटन को प्रेस करके रखना है, पॉपअप साउंड होगी, इसका मतलब ये ऑन हो चुका है। उसके बाद हमें अपने फ़ोन से इसे कनेक्ट करना होगा, जिसके लिए हमें अपने फ़ोन की सेटिंग्स में ब्लूटूथ सेटिंग्स पे जाके उसे ऑन करना होगा। उसके बाद ये डिस्कवरेबल हो जाएगा। इसके लिए फिर इस पर क्लिक करेंगे हमें ब्लूटूथ स्पीकर पे। क्लिक होते के साथ ही ये ऑटोमेटिकली कनेक्टेड हो जाएगी। उसके बाद स्पीकर साउंड करेगा एज इन कनेक्टेड। ठीक है, अब हम इसका साउंड टेस्ट करेंगे। सबसे पहले हम चेक करते हैं कि इसमें बैटरी कितनी है। Battery power is about 60%. इसमें बैटरी पावर अभी 60% है। अब हम पेयर अप कर चुके हैं। उसके बाद हम कुछ साउंड ट्रैक बजा के देखते हैं इसमें। लेट्स ओपन यूट्यूब। हमने कुछ NCS खोला है इसमें, NCS ऑडियोज। Let me go to there and see my next page. जैसा कि आप सुन ही पा रहे हैं, इसकी साउंड काफ़ी अच्छी है, बास क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है इसकी। देखते हैं इसकी साउंड खोल करके। जैसा कि आपने देखा, इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो मेरी तरफ से इस मी ब्लूटूथ स्पीकर को थम्स अप एंड स्टे कनेक्टेड एंड हैव अ नाइस डे।